कभी न कभी तो आपने सफ़ेद शेर का नाम सुना ही होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी पर मौजूद सफ़ेद शेर सबसे महंगे जानवरों में से एक है, क्योंकि सफ़ेद शेर दुनिया में बहुत कम पाए जाने वाले शेरों में से एक है। इनको केवल दक्षिण अफ्रीकी वन्यजीव रिजर्व में ही देखा जाता है। ग्लोबल वाइल्ड शेर प्रोटेक्शन ट्रस्ट के अनुसार इस ग्रह पर केवल 300 सफ़ेद शेर ही मौजूद है। यही कारण है कि सफ़ेद शेर एक बड़ी राशि के लायक है। लगभग इसकी कीमत $1,38,000 है। तो दोस्तों, क्या आप पहले से सफ़ेद शेर के बारे में जानते थे? हमें कमेंट बॉक्स में बताइए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दे। धन्यवाद।